अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू सारा अहमद व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? ये देखें, आज हमने तोते का पिंजरा लिया है, बहुत ही ज़बरदस्त है। ये ऊपर सीढ़ियाँ चढ़ के गया, ये ऊपर बैठा हुआ है। नीचे दो पिंजरे में बैठे हुए तोते, ये आप देख सकते हैं। ये देखें कितना अच्छा इसका पिंजरा है। ये आप देखें, इसमें पहिए लगे हुए हैं, गोल भी घूम सकते हैं, झूले इनके। ये देखें आप, ये उड़ गया है। ये आप देख सकते हैं, बड़ा ज़बरदस्त पिंजरा आया है इनका। किसके हैं? मुद्दसिर अंकल के बकरे हैं? किसके हैं बकरे? सारे बकरे हैं? हाँ, आपका वाला कहाँ है? आपको मुद्दसिर अंकल ने दे दिया? कहाँ रखोगे? घर के पास? अच्छा।